यास्टर 242 NC, इसका क्लच ख़राब है, जिसको हम लोग खोल दिए हैं। देखिए क्या क्या दिखाते हैं ख़राब है इसके अंदर। देखिए अंदर क्लच कार्बन, क्लच भार, रिलीज प्लेट, क्लच प्लेट, सब कुछ इसका डैमेज हो चुका है। आगे खोल के दिखा रहे हैं। इस काम का कई बार रिलीज प्लेट ले लें, स्प्रिंग ले लें, ना आगे पैसा बढ़ा रिलीज प्लेट ये सब टूट गया है एकदम। टूट गया नहीं है, क्लच प्लेट है, ये टूट गया है। टूट गया है। ये प्रेशर प्लेट है, ये सही है। रिलीज प्लेट लगेगा, क्लच प्लेट लगेगा। एक क्लच कार्बन खराब हो गया है, क्लच आउटर है,